गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम मिसलेनियस एक्सरसाइज 6 का क्वेश्चन नंबर 23 के स्टार्ट करते हैं। 22 तक अपन ने लास्ट वीडियो के अंदर डिस्कस कर लिया था, आज अपन 23 क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। 23 क्वेश्चन है, एग्जामिन द फंक्शन फॉर डिफरेंशिएबिलिटी एट x = f इफ f(x) = x - a का होल स्क्वायर। तो 23 क्वेश्चन है अपने पास, fx is equals to x minus a का whole square sin 1 upon x minus a when x is not equals to a and 0 when x is equals to a। तो ये है अपने पास क्वेश्चन। तो अब अपन क्या करते हैं, अपने को कहां पर चेक करना है, at x equals to a f of a minus x is equal to a minus x minus a का whole square sin 1 upon a minus x minus a। a से a cancel हो गया, minus x का हो गया x square sin 1 upon minus x। sin minus theta क्या होता है, minus sin theta, minus x square sin 1 upon x। इसी तरीके से फिर निकालते हैं f of a plus x is equal to a plus h minus a का whole square sin 1 upon a plus h minus a। तो a से a cancel हो गया, तो h square sin 1 upon h। f of a is equal to 0। अब अपन निकालते हैं left hand derivative। तो left hand derivative क्या हो जाएगा, limit h tends to 0 f dash a minus h is equal to limit h tends to 0 f of a minus h minus f of a upon minus h। limit h tends to 0, f of a minus h की वैल्यू क्या है, minus h square sin 1 upon h, minus h square sin 1 upon h, minus f of a की वैल्यू 0 upon minus h। यहाँ पे क्या बचा अपने पास, limit h tends to 0 minus h square sin 1 upon x upon minus x, minus minus cancel, let's say h cancel, पीछे क्या बचा, x sin 1 upon x, applying limit to 0 into sin infinite, sin infinite की value आपको पता है कितनी होती है, 0 into finite वैल्यू बिटवीन माइनस 1 टू प्लस 1, उसको जीरो से, फाइनाइट वैल्यू है कोई भी, तो उस फाइनाइट वैल्यू को अगर अपन जीरो से मल्टीप्लाई करें तो अपने पास आएगा क्या, जीरो ही आएगा, इसलिए यहां पे आ गया जीरो। अब निकालते हैं राइट हैंड डेरिवेटिव, लिमिट s टेंड्स टू 0 f डैश a प्लस h इज इक्वल टू लिमिट s tends to 0 f of a plus h minus f of a upon h। so limit s tends to 0 f of a plus h के लिए क्या है, h square sin 1 upon h, तो यहां पे आ जाएगा h square sin 1 upon h minus 0 upon h। limit s tends to 0 h square sin 1 upon h upon h, h h cancel, तो अपने पास पीछे क्या रह गया, limit h tends to 0 f sin 1 upon h, applying limit to 0 into sin infinite। तो sin infinite है क्योंकि मैंने वैल्यू बताई, फाइनाइट वैल्यू बिटवीन माइनस 1 टू प्लस 1, इसको 0 से मल्टीप्लाई किया तो ये हो गया। लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव इज इक्वल टू राइट हैंड डेरिवेटिव, सो गिवन फंक्शन इज कंटीन्यूअस एट x = 0। क्लियर है बात। अब आता है 24th क्वेश्चन। 24th क्वेश्चन है, अपने को प्रूव दैट द फंक्शन fx = x² - 1 इफ x इज ग्रेटर देन इक्वल टू 1 एंड x - 1 इफ x इज लेस देन इज नॉट डिफरेंशिएबल एट x = 1। तो अपने को प्रूव करना है कि गिवन फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं है, इस पे x = 1 है। अपने पास फंक्शन क्या दे रखा है, x² - 1,
x is greater than equals to 1 and x minus 1 if x is less than 1. So at x equals to 1, f of 1 minus x. F of 1 minus x मतलब 1 से x को माइनस करोगे, तो 1 से छोटा होगा, 1 से छोटे के लिए फंक्शन होगा 1 minus x minus 1, 1 से 1 कैंसिल minus x. F of 1 plus x, 1 plus x square minus 1, 1 plus h square plus 2h minus 1 equals to h square plus 2h. And f of 1 is equals to 1 pi square minus 1 is equals to 0. So, अपन आते हैं किस पे? Left hand derivative. Limit h tends to 0, f as 1 minus h is equals to limit h tends to 0, f of 1 minus h minus f of 1 upon minus h. Limit x tends to 0. F of 1 minus x. 1 minus x will look at minus x. Minus 0 upon minus x is equal to limit x tends to 0. Minus x upon minus x. Cancel again. Limit x tends to 0. 1. Apply limit. Because h hai nahi. H hai nahi. Jab h ki jagah kuch rakhenge nahi. H hota to uski jagah pe 0 rakhte. Isliye aa gaya 1. Ab lete hain right hand derivative. वो हो जाएगा limit h tends to 0 f x 1 plus h is equals to limit h tends to 0 f of 1 plus h minus f of 1 upon x. Limit h tends to 0 f of 1 plus h, 1 plus h के वैल्यू क्या है, h square plus 2h, h square plus 2h minus 0 upon h. अपने पास ऊपर से common क्या आ गया, h common आ गया, यहाँ पे बचा 2 plus h upon h, let's h cancel again, so limit h tends to 0, 2 plus h, applying limit, तो यहाँ पे बचा 2, 2 और 1 equal नहीं होते, तो अपन क्या कहेंगे, left hand derivative is not equal to right hand derivative, so given function is not continuous at thing, so given function is not differentiable at x equals to 1, clear बात, इस तरीके से ये वाला क्वेश्चन अपने पास. नेक्स्ट क्वेश्चन, एग्जामिन द फंक्शन ऑफ डिफरेंशिएबिलिटी एट x इक्वल्स टू 0 इफ f इक्वल्स टू माइनस x. माइनस x एंड प्लस x, माइनस x कंडीशन में क्या है, x वैल्यू इज ग्रेटर देन x इज ग्रेटर देन इक्वल्स टू 0 एंड x इज लेस देन 0. अब अपने को डिफरेंशिएबिलिटी चेक करनी है एट x इक्वल्स टू 0, तो सबसे पहले लेंगे f ऑफ 0 माइनस x, 0 माइनस x मतलब 0 से लेस, 0 से लेस कौन है, माइनस x, तो 0 माइनस x इज इक्वल टू माइनस x. f ऑफ 0 प्लस x माइनस 0 प्लस x इज इक्वल टू माइनस x एंड f ऑफ 0 इज इक्वल टू 0. ये आ गए अपने पास, तो अब क्या निकालेंगे, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव. तो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव हो जाएगा लिमिट h टेंड्स टू 0 f x 0 माइनस h इज इक्वल्स टू लिमिट h टेंड्स टू 0 f ऑफ 0 माइनस h माइनस f ऑफ 0 अपॉन माइनस लिमिट h टेंड्स टू 0 f ऑफ 0 माइनस h इसको वैल्यू क्या, माइनस h माइनस 0 अपॉन माइनस, तो ये हो गया लिमिट h tends to 0, minus h upon minus h, cancel हो गया, so limit h tends to 0, 1, apply limit, 1. अब अपन किस पे आते हैं, right hand derivative पे आते हैं, right hand derivative क्या हो जाएगा अपने पास, limit h tends to 0, f dash 0 plus h is equal to limit h tends to 0, f of 0 plus h minus f of 0 upon h. लिमिट h tends to 0 f of 0 plus h की वैल्यू क्या है, माइनस h ही है, तो माइनस h माइनस 0 upon h. लिमिट h tends to 0 माइनस h upon h, ये कैंसिल हो गया, तो लिमिट h tends to 0 माइनस 1. अप्लाई लिमिट, तो ये हो गया माइनस, ये और ये आपस में क्या नहीं है, इक्वल नहीं, तो अपन क्या कहेंगे, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव नॉट इक्वल टू राइट हैंड derivative. So, given function is not differentiable at x equals to 0.
क्लियर है बात। तो इस तरीके से अपन ने एक क्वेश्चन को सॉल्व, बाकी के क्वेश्चन अपन नेक्स्ट क्लास के अंदर डिस्कस। ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू।